हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सीतू पटेल टिप्स फॉर वुमेन। और फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे खांसी होने पर आप काली मिर्च का कैसे प्रयोग कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, काली मिर्च का प्रयोग खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। खांसी किसी भी प्रकार की हो, चाहे वो सूखी खांसी हो या बलगम काली वाली खांसी हो, दोनों में ही ये प्रयोग काफ़ी कारगर है। तो दोनों के लिए आप ये प्रयोग कर सकते हैं, इससे आपको बहुत लाभ होगा। तो चलिए बताते हैं कि आपको इसका प्रयोग कैसे करना है। थोड़ी सी आपको चुटकी भर पिसी हुई काली मिर्च लेनी है, चुटकी भर आप ले लीजिए। और इसमें आधा चम्मच आपको घी मिलाना है। घी मिलाकर खाने से, इसको चाटने से, खाना खाने के बाद आप इसे कर सकते हैं ये प्रयोग। तो इसको चाटने से आपको किसी भी प्रकार की खांसी में बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। और ये प्रयोग फ्रेंड्स बहुत कारगर है। जब भी किसी को खांसी होती है तो आप ये प्रयोग कर सकते हैं। बच्चे अगर काली मिर्च की तेजपन को नहीं सहन कर पा रहे तो थोड़ा सा आप इसमें मिश्री भी डाल सकते हैं। 1-2 मिश्री आप इसमें डाल दीजिए पीस कर, तो वो आसानी से इसे चाट लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप मिश्री नहीं डालते हैं तो भी ये अच्छा प्रयोग होगा। अगर आप घी के साथ काली मिर्च को मिलाकर अगर खिलाते हैं तो खांसी के लिए ये प्रयोग बहुत ही कारगर है। और जैसे कि मैंने कहा, सूखी खांसी और बलगम काली खांसी, दोनों ही प्रकार की खांसी में ये प्रयोग बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होगा। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को जरूर ऑन कर लें, ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आएँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।